आज तू पूरा दिन यहीं बैठे रहेगा और ये तेरी रखवाली करेगी। अरे पिंकी, मैं तेरे लिए कुछ खाने के लिए ला दूं क्या, बताऊं जरा? नहीं, तू चुपचाप से बैठ जा। अरे बाबू भैया, ये लो, दारू और चखना का जुगाड़ हो गया। साले गेंडे क्या खाता है जो ऐसी पाद मार रहा है? वाह रामू श्यामू, तुमने तो कमाल कर दिया। चंपा, पैर दबा के यहाँ से चले जाऊं? तू पैर अच्छे से दबा, नहीं तो क्या होगा तेरे साथ ये तो जान रहा है ना। अरे चंपा, तू बार बार मुझसे चीटिंग करती है। अगर तुमको यहाँ से जाना है तो इनको बोल लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करने।